नमस्कार, आपका स्वागत है भारत होम्योपैथी के यूट्यूब चैनल पर। और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे अस्थमा के लक्षणों के बारे में। रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम जब होती है हमें क्या लक्षण दिखाई देते हैं जिससे कि हम अपनी प्रॉब्लम को जल्दी से डायग्नोस करें और प्रॉपर ट्रीटमेंट स्टार्ट करें और बिना देरी के हम अपना ट्रीटमेंट लें और बहुत जल्दी उससे ठीक हो जाए। ये लक्षण हमें पता होना बहुत ज़रूरी हो जाते हैं। अस्थमा एक रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम है, क्रॉनिक प्रॉब्लम है, जिसमें हमारे एयरवेज में सूजन आ जाती है, उनका स्पेस कम हो जाता है और साथ ही साथ म्यूकस का फॉर्मेशन बढ़ जाता है, जिससे कि हमें सांस लेने में बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है। और यही अस्थमा का सबसे पहला लक्षण होता है, सांस लेने में तकलीफ होना, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ। और आप इसको इस तरीके से समझ सकते हैं कि आप 2 मिनट की वॉक भी इजीली नहीं कर पाते, कोई छोटा मोटा काम कर रहे हैं तो भी आपका सांस बहुत तेज़ी से फूलने लग जाता है, बहुत लंबी लंबी सांसें लेनी पड़ती हैं क्योंकि शरीर में ऑक्सीजन की कमी हो रही होती है। और ऐसे में आपको लगता है शरीर को ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट है तो आप इस तरीके से लंबे लंबे सांस लेने लगते हैं। और ये सांस लेने की जो आदत है ये लंबी आदत बन जाती है। लॉन्ग टाइम में अगर आप इसको चलाए जा रहे हैं इसका मतलब ये है कि आप अस्थमा से सफ़र कर रहे हैं। दूसरे लक्षण की अगर हम बात करें तो इसमें हमें चेस्ट में टाइटनेस देखने को मिलती है, चेस्ट में जकड़न देखने को मिलती है। म्यूकस बहुत ज़्यादा बढ़ चुका होता है इस टाइम जब आप अस्थमा से सफ़र कर रहे होते हैं। आपके एयरवेज में म्यूकस होता है, ब्रोंकाइट्स में होता है, ब्रोंकोल्स में होता है। और जब म्यूकस आपके एयरवेज में, आपके पूरे लंग्स सिस्टम में फैला हुआ होता है तो अक्सर पेशेंट को बहुत ज़्यादा चेस्ट में जकड़न और टाइटनेस महसूस होती है। अगर आप ये लक्षण महसूस कर रहे हैं तो चांसेस हैं अस्थमा से आप सफ़र कर रहे हैं। और तीसरा कॉमन लक्षण हमें देखने को मिलता है व्हीजिंग साउंड। जब सांस लेते हैं तो सीटी की आवाज़ आती है। तो जब आप सांस लेते हैं तो आपको सीटी जैसी आवाज़ सुनाई दे सकती है और ये अगर बार बार हो रहा है तो हो सकता है आप अस्थमा से सफ़र कर रहे हैं। और चौथा लक्षण जो हमें कॉमनली देखने को मिलता है वो है कफिंग, खांसी का बार बार आना। सांस की तकलीफ होती है, नोज से सांस नहीं ले पाते पेशेंट तो वो कोशिश करते हैं कि माउथ से सांस लें और कई बार खांसी आती है। और स्टार्टिंग में अस्थमा में सूखी खांसी होती है और जैसे जैसे ये कंडीशन बढ़ती जाती है तो ये खांसी बलगम वाली खांसी का रूप ले लेती है। और जब बलगम वाली खांसी होती है तो हमें देखने को मिलता है कि पेशेंट की जो अस्थमा की कंडीशन है वो बहुत ज़्यादा सीवियर हो चुकी होती है। तो अगर आप ये 4 लक्षण देख रहे हैं तो 99% चांसेस हैं कि आप अस्थमा के पेशेंट हैं। इसका तुरंत ही ट्रीटमेंट स्टार्ट करें। अगर आप अस्थमा का ट्रीटमेंट लेना चाहते हैं तो आप भारत होम्योपैथी से भी ट्रीटमेंट ले सकते हैं। कई लोगों को लगता है अस्थमा को ठीक नहीं किया जा सकता, उसे मैनेज ही करा जा सकता है, लाइफ लॉन्ग हमें इस प्रॉब्लम के साथ रहना पड़ेगा, हमें इनहेलर पर ही डिपेंडेंट रहना पड़ेगा। तो यहाँ मैं आपको इस चीज़ को क्लियर करना चाहता हूँ, विद द हेल्प ऑफ होम्योपैथिक मेडिसिन आप अपने अस्थमा को ठीक कर सकते हैं और विदाउट इनहेलर अपनी लाइफ को ईजिली जी सकते हैं। आप भारत होम्योपैथी से मेडिसिन ले सकते हैं। और इवन भारत होम्योपैथी ने कई पेशेंट्स का अस्थमा ठीक किया जो कई सालों से अस्थमा से सफ़र कर रहे थे। मात्र 2-3 महीने में उनका अस्थमा बिल्कुल ठीक हो चुका है और वो विदाउट मेडिसिन अपनी लाइफ में ईजिली एंजॉय कर पा रहे हैं। तो आप भी भारत होम्योपैथी की डॉक्टर की टीम से कंसल्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं और भारत होम्योपैथी की डॉक्टर की टीम से एडवाइस ले सकते हैं। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर ये जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।